খোয়াই সরকারি ইংরেজি মাধ্যম বিদ্যালয়ে সাত দিনব্যাপী এনএসএস শিবিরের সূচনা হয় বুধবার এক অনুষ্ঠানের মধ্য দিয়ে প্রদীপ প্রজ্বলনের মধ্য দিয়ে এনএসএস শিবিরের সূচনা করেন খোয়াই জেলার বিশিষ্ট সমাজসেবী বিনয় দেববর্মা খোয়াই জেলা পরিষদের সদস্য অনুকুল দাস বিশিষ্ট সমাজসেবী সমীর কুমার দাস খোয়াই মহকুমার শাসক নির্মল কুমার সহ অন্যান্যরা এই সাত দিন ব্যাপী কর্মসূচিতে সেবামূলক কাজকর্ম করা হবে তাছাড়া এই দিন এনএসএস শিবিরের অঙ্গ হিসেবে এক রক্তদান শিবিরের আয়োজন করা হয় রক্তদান শিবিরে বিদ্যালয়ের ছাত্রছাত্রী ও শিক্ষক শিক্ষিকারা রক্তদান করেন পনেরো तो रक्तदान पहलाट है ना वो टेंड होता है तो आप अगर से पहले को बता दे कि ये ऑप्शन अवेलेबल है जैसे अगर अगर मैं बात साइंस में ये लोग मैथ्स की तरफ जाते हैं तो साइंटिस्ट बन सकते हैं इंजीनियर्स बन सकते हैं बायोलॉजी की तरफ जाए तो डॉक्टर्स बन सकते हैं नर्सिंग में जा सकते हैं सिमिलरली आर्ट्स में गए तो भी कुछ ऑप्शन अवेलेबल है अगर मान लीजिए आप पढ़ने में अच्छे नहीं है तो बहुत सारे वोकेशनल ट्रेनिंग्स होते हैं वोकेशनल ट्रेनिंग का मतलब होता है हो सकता है आप में से कुछ लोग एनिमेशन अच्छा करें गेम अच्छा बनाए होता है ना जो मोबाइल में गेम होता हो उसके लिए पढ़ने की लगती है उसके लिए साइंस नहीं चाहिए हो सकता है वो वो चीज़ आप लोगों को आए तो मेरा ये सजेशन है कि कम से कम पहले एटलीस्ट उनको बताएं तो कि ऑप्शन ये अवेलेबल है मेरे हिसाब से आठ से दस डिफरेंट डायरेक्शन है जहाँ बच्चे जा सकते हैं आप किसी एजुकेशनल एक्सपर्ट्स की मदद लें करियर काउंसलर की या मुझसे भी आप पूछ सकते हैं क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल है आजकल तो चैट जी का जमाना है चैट जीपीटी आप लोग को पता है ना चैट जीपीटी क्या है चैट जीपीटी में भी आप पूछ सकते हैं क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल है